السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وقال عز من قائل ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى يعذبه عذابا أليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل ومن يأبى يا رسول الله قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى رواه البخاري وقال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه ولو صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف لتركتم سنة نبيكم ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم أو كما قال رضي الله عنه. جمعیت اہل حدیث روحہ کے قابل احترام ذمہ داران اراکین، اسی طرح سے آج کے اس عظیم الشان اجلاس کے موقر صدر محترم صوبائی جمعیت اہل حدیث کے امیر محترم فضیلت الشیخ عبدالسلام سلفی حفظہ اللہ، اسی طرح سے آج کے اس اجلاس کے اس کانفرنس کے جو معزز موقر خطبہ ہیں، مقررین ہیں، اس سارے علماء کرام، اسی طرح سے کوکن کے مختلف خطوں سے، بمبئی سے، اطراف سے، دیگر علاقوں سے تشریف لائے ہوئے ہمارے قابل احترام معزز مہمانان گرامی قدر، آپ تمام حاضرین، قابل احترام بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، قابل احترام ماؤں اور بہنوں، عزیز بچوں، آج کے اس اجتماع میں، اس اجلاس میں جس موضوع پر کچھ باتیں آپ سے کرنی ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اس کی توفیق سے، اس سلسلے میں ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہی ضروری کیوں ہے؟ ایسے تو یہ سوال ہونا نہیں چاہیے تھا، لیکن کچھ حالات ایسے دنیا کے بنتے چلے جا رہے ہیں، بن گئے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی راہ میں بہت ساری چیزیں حائل ہو گئی ہیں، داخل ہو گئی ہیں، اس میں بہت سارے اسباب کا دخل بھی ہے، بہت ساری وجوہات ہیں اس کے پیچھے، اس لیے یہ سوال پیدا ہو گیا ہے کہ آج اس موضوع پر خود اپنے درمیان، اپنے بھائیوں کے درمیان، اپنے علاقوں میں، اپنی بستیوں میں اللہ تبارک و تعالی پر ایمان رکھنے والوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا، آپ کی نبوت کا کلمہ پڑھنے والوں کے درمیان بھی اس موضوع پر بات کرنی پڑ رہی ہے کہ آخر اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی ضروری کیوں ہے؟ کسی اور کی اتباع کیوں نہیں ہو سکتی؟ کسی اور کو فالو کیوں نہیں کیا جا سکتا؟ کسی اور کا کہا کیوں نہیں مانا جا سکتا؟ کسی کو اپنا آئیڈیل، اسوہ، نمونہ کیوں نہیں بنایا جا سکتا؟ کیا کوئی اور بڑا نہیں ہے؟ کیا کوئی آئیڈیل نہیں ہے؟ کیا کوئی پیشوا نہیں ہے؟ کیا کوئی اس قابل نہیں ہے کہ اسے اپنا بڑا مان لیا جائے اور اسی کی اتباع کرنے پر اکتفا کیا جائے؟ کیا ضروری ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی اتباع، آپ ہی کے نقش قدم پر چلنا ضروری ہے، آپ ہی کے پیچھے پیچھے چلنا ضروری ہے؟ یہ سوال پیدا ہو گیا ہے. ہم انشاءاللہ تبارک و تعالی بہت ہی اختصار کے ساتھ اور بہت ہی اطمینان کے ساتھ اللہ کے کلام کی چند آیات کو پڑھیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چند احادیث کو، اللہ کے کلام کی آیات کو، اللہ کے نبی علیہ السلام کی احادیث کو پڑھیں گے، اور ایسے ہی امت کے اسلاف، حضرات صحابہ کرام، جو اسلام سے جڑنے والا انسانیت کا سب سے پہلا طبقہ ہے، پہلا بیچ، ان کی کچھ باتیں بھی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ پڑھیں گے، اور یہ جانیں گے کہ آخر
अल्लाह तबारक व तआला के कलाम नबी के फरमान में खुद और सहाबे किराम की सीरत में उनके बाद उनके नक्शे कदम पर चलने वालों की ज़िंदगियों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की इत्तिबा होनी चाहिए। आप ही की इत्तिबा लाजिम है, आप ही की इताअत करना वाजिब है, ज़रूरी है। इस बात की कितनी तालीम दी गई है, इसकी कितनी ताकीद है, इसका कितना हुक्म है, और इस सिलसिले में अगर मुखालफत हुई यानी इताअत और इत्तिबा के मसले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा अगर किसी को आइडियल बना लिया गया तो कितनी वईदें हैं, कितनी धमकियां हैं, और उसके नुकसानात दुनिया में कितने हैं, उसकी खतरनाकियां आखिरत में कितनी हैं। इंसान के लिए इसका वबाल इस दुनिया में क्या है और ऐसे ही आखिरत में इसका वबाल क्या है, इस हवाले से भी चंद बातें ख़ासतौर पर हम पढ़ेंगे। साथ ही साथ कुछ बातें इस सिलसिले में भी करेंगे कि आखिर इत्तिबाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह में क्या चीज़ें हायल हो गई हैं, ये मसला क्यों पैदा हुआ कि बताना पड़े अपने भाइयों को कि भाई इत्तिबा तो सिर्फ़ अल्लाह के नबी की करनी है, हमें इताअत तो सिर्फ़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करनी है, और इतनी ज़रूरी है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा, आपके नक्शे कदम पर चलना, आपकी फरमाबरदारी करना, आपकी एक एक अदा, आपने कुछ कह दिया तो उसे फॉलो करना ज़रूरी है, आपने कभी कुछ कहा कुछ किया तो उसे फॉलो करना ज़रूरी है। आपके सामने कोई काम किया गया, आपने खामोशी अख्तियार कर ली, आपने डांटा नहीं, आपने तंबीह नहीं किया, आपने मना नहीं किया, आपने उसके बारे में कोई कमेंट तबसरा नहीं किया कि ऐसा नहीं ऐसा होना चाहिए, तो उसे भी ज़िंदगी में नाफिज कर लेना है। आखिर यही क्यों ज़रूरी है, क्या मसला पैदा हो गया उम्मत के अंदर कि ये बात करनी पड़ रही है कि इत्तिबा अल्लाह के रसूल ही की होगी, क्या कोई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा किसी और की भी इत्तिबा कर रहा है, क्या कोई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी के अलावा भी किसी को वो मकाम दे रहा है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम है, बहैसियत मुता, बहैसियत मुत्तबा, बहैसियत उस्वा और आइडियल, ये बहुत बड़े सवालात हैं, उसका भी तज़किरा इंशाअल्लाह आपके सामने होगा। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल मुझ कहने वाले को सबसे पहले इन बातों को कहने के साथ ही अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और उसके बाद ये बात जहाँ तक भी पहुँचती है हमारे सारे भाइयों को, हमारी बहनों को, माओं को, और ऐसे ही काबिल एहतराम बुज़ुर्गों को और अज़ीज़ नौजवानों को, इसी तरह से बच्चों को भी अल्लाह अज़्ज़ा व जल इस पहलू पर बहुत ही ज़्यादा संजीदगी से गौर करने की तौफीक अता फरमाए। मेरे भाइयों, मेरे बुज़ुर्गों, इत्तबाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही ज़रूरी क्यों, यही लाजिम क्यों, एक सवाल है, और सवालात इस सवाल का जवाब पूरे कुरान करीम के अंदर फैला हुआ है, पूरी सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़खीरे में फैला हुआ है, हज़रत सहाबे किराम की सीरत में फैला हुआ है, और उनके नक्शे कदम पर चलने वाले हर दौर में, हर दौर के लोगों में, आज भी, और ये सिलसिला क़यामत तक जारी रहेगा, हर दौर में, हर ज़माने में इसके शवाहिद, इसके दलाइल, इसके हवाले और इसके जवाबात मौजूद हैं, रहेंगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की इत्तिबा करनी ज़रूरी क्यों है। ऐसे तो किसी भी मुसलमान से अगर कोई पूछे कि भाई आप अल्लाह के रसूल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करते हैं, बहुत जज्बाती तौर पर, अकीदत के तौर पर, मोहब्बत के तौर पर आप इतना ज़्यादा मानते हैं कि आप कहते हैं कि अल्लाह के नबी के सिवा किसी और की मुतलक इत्तिबा यानी बगैर किसी टर्म कंडीशन के आपने जो कुछ कह दिया है उसे फॉलो करना ज़रूरी है, तो क्या बता सकते हैं कि क्यों ज़रूरी है। किसी मुसलमान से अगर कोई पूछे कि ये बताइए कि आप कहते हैं कि इत्तिबा अल्लाह के रसूल की होनी चाहिए, तो क्या आप इसका जवाब बता सकते हैं कि क्यों ऐसा है। तो असल तो ये है कि हर मुसलमान इसका इस जवाब को समझे, हर मुसलमान जाने, अगर वो नहीं जानेगा तो तीन चीज़ों पर बुनियादी ईमान जो लाजिम है, जो नजात के लिए ज़रूरी है, उन पर ही ईमान दुरुस्त नहीं होगा एक मुसलमान का। हम सब जानते हैं, हमारे नौजवान जानते हैं, हत्ता कि हमारा बच्चा जानता है कि इंसान की मौत के बाद उससे तीन सवालात किए जाएंगे, उससे तीन सवालात किए जाएंगे, मन रब्बू का, परवरदिगार कौन है, इबादत के काबिल कौन है, ये एक सवाल है बुनियादी, सबसे पहला सवाल, और उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आपके सीने पर जो उसी अल्लाह तबारक व तआला ने रब्बी ज़ुल जलाल ने दीन उतारा, कुरान उतारा, अपनी शरीयत उतारी, उसके बारे में सवाल होगा, दीन क्या है भाई तुम्हारा, दीन क्या है आपका, क्या मानते थे, किस रास्ते पर चलते थे, कौन से कानून पर, कौन से कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करते थे दुनिया में जब तक थे, यह दूसरा सवाल होगा, दीन क्या है आपका।
और तीसरा सवाल होगा इसके बारे में क्या जानते हैं, मैं तकुलू फी हादर रजुल लजी बुइस फीकुम, इस आदमी के बारे में तुम्हारा क्या अकीदा है, इसको क्या मानते थे, इसके बारे में क्या अकीदा रखते थे, क्या कहते हो इसके बारे में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर, नबूवत पर ईमान। और ये मसला ऐसा नहीं है मेरे भाइयों कि कोई मामूली मसला है, मामूली मसला नहीं है, हमारे कलमे का मसला है, हमारे कलमे का मसला है, हमारे शहादतैन का हिस्सा है। हम जब कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, या हम शहादत देते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, तो हम कहते हैं अल्लाह के सिवा कोई सच्चा इबादत के काबिल नहीं है, इस बात की गवाही देता हूँ। और इसी तरह इस बात की भी गवाही देता हूँ कि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। जब हम कहते हैं मुहम्मद अल्लाह के रसूल हैं तो वहीं ये बात तय हो जाती है कि अब उस पैगंबरी को जो अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमाई थी, आपके लिए इंसानियत के लिए अता फरमाई थी, वो पैगंबर मोहम्मद हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपकी नबूवत का इकरार, आपकी रिसालत का एतराफ इस बात का ऐलान है कि अब रहती जिंदगी तक आप किसी को अगर आइडियल मानेंगे, किसी का कहाँ मानेंगे, किसी के करने के मुताबिक करेंगे, किसी के फतवे पर, किसी के कजिए पर, किसी के फैसले पर अमल करेंगे, किसी के कहने पर अमल करेंगे, किसी के मना करने से बाज आ जाएंगे, किसी की तस्दीक करेंगे, किसी के कहने पर अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और बंदगी करेंगे, तो वो मुतलक तौर पर अगर कोई इस बात का अहल है तो सिर्फ़ और सिर्फ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। कलमे का मसला है। ये सवाल जो आपसे इस खिताब में किया गया है कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की इत्तिबा ज़रूरी क्यों है, ये उसी कलमे का हिस्सा है। तो बात ये चल रही थी कि अगर आपसे कोई पूछे तो ये सवाल बहुत अहम सवाल है, और हम भी जानते हैं, एक बच्चा भी जानते हैं जानता है कि मरने के बाद एक सवाल अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में होगा। बात यहाँ चल रही थी कि ये जानना ऐसे काफ़ी नहीं है कि अल्लाह मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है और मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। आप कोई भी किताब अकीदे की उठा करके देखेंगे और पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपको इस बात का इल्म भी होना चाहिए कि अगर आपका रब अल्लाह है तो क्यों आपका रब अल्लाह है, आपका दीन इस्लाम है तो आपका दीन इस्लाम क्यों है। दुनिया में बहुत सारे अदियान हैं, आप उन अदियान को गले क्यों नहीं लगाते, आप उन अदियान में से किसी दीन को फॉलो क्यों नहीं करते, आपके यहाँ दीन इस्लाम है, इस्लाम ही फॉलो करना है, तो दलील क्या है आपके पास कि इस्लाम को ही फॉलो करना है। ऐसे ही दलील के साथ ये भी जानना है कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप एतराफ करते हैं कि वह अल्लाह के रसूल हैं और वो आपके रसूल हैं, वो आपकी तरफ भेजे गए हैं, आप उनकी इत्तबा करते हैं, इक्तदा करते हैं, तो आपको ये भी जानना ज़रूरी है कि उसका उसकी दलील क्या है। बिल अदिल्ला, बिल अदिल्ला। शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब तमीमी नजदी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब अल सुलूस सलासा के अंदर ये मसला लिखा कि एक बंदे मुसलमान को जानना चाहिए इन तीनों बातों के सिलसिले में, बिल अदिल्ला दलाइल के साथ मालूम होना चाहिए कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल क्यों हैं। यही सवाल आज के इस खिताब का है कि आखिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की इत्तिबा क्यों होनी चाहिए। तो जवाब तो हर मुसलमान को मालूम होना चाहिए, लेकिन सवाल यही है कि क्या हर मुसलमान अपनी ज़बान से इसका जवाब दे देगा, क्या अमल से उसका जवाब दे देगा, क्या अमल से किरदार से उसकी शवाहिद को, उसके दलाइल को पेश कर देगा, ये सबसे बड़ा मसला है। मेरे भाइयों, कुरान करीम की आयात को उठा करके देखें, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीस को उठा करके देखें तो आप पढ़ते पढ़ते थक जाएँ लेकिन अल्लाह के कलाम की वो आयतें ख़त्म ना हो जिसमें अल्लाह फरमाता है कि इताअत तो सिर्फ़ अल्लाह की होगी और उसके रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की होगी। आपको आप पढ़ते पढ़ते थक जाएं कि इत्तिबा अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की होगी, प्यारे रसूल अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की इत्तिबा होगी। दलाइल हवालों की भरमार है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें भी। आइए मैं ज़रा चंद हवाले आपके सामने पेश करूँ और बहुत सारे गोशे जो मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूं, अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल उन गोशों पर इख्तिसार के साथ आपके सामने कुछ बातें रखने की तौफीक अता फरमाए। कुरान करीम की एक आयत करीमा आपके सामने पढ़ी है, अल्लाह तबारक व तआला उसमें फरमाता है लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। शायद ये आयत करीमा शुरू में नहीं पढ़ी गई लेकिन ये मौजू का हिस्सा है, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना,
لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یقیناً تمہارے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین آئیڈیل ہے, نمونہ ہے. لمن کان یرجو اللہ, شرط یہ ہے کہ وہ ایمان والا آدمی ہو. آئیڈیل کون مانے گا؟ جس کا ایمان صحیح معنوں میں ایسا ہو جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کو مطلوب ہے, آخرت پر ایمان ویسے ہو جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ پر, اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام میں نبی کے فرمان میں ایمان رکھنے کے لیے کہا گیا ہے. میرے بھائیو, لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو کثرت سے یاد کریں. آیت کریمہ کو کھولیں اور سورہ یہ سورۃ الاحزاب کی آیت کریمہ ہے, اس کی تفسیر اٹھا کر کے دیکھیں. دنیا کی معروف ترین تفسیر, تفسیر ابن کثیر کا اگر آپ مطالعہ کریں تو حافظ ابن کثیر, امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ, جو آٹھویں صدی ہجری کے امام اور عالم ہیں, آج سے تقریباً 700 سال پہلے کے 774 میں وفات ہوئی ہے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کی. وہ اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں ہذہ الآیۃ اصل کبیر فی التأسی برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی جمیع اقوالہ و افعالہ و تقریراتہ الى غیر ذلک. کہتے ہیں یہ آیت کریمہ اس بات کی سب سے بنیادی آیت کریمہ ہے. یہ آیت کریمہ اس بات کی سب سے بنیادی آیت کریمہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئیڈیل ہیں, آئیڈیل ہیں, نمونہ ہیں, سمپل ہیں, اگزامپل ہیں, مثال ہیں, جن کو سامنے رکھ کر کے آپ کو ہم کو زندگی گزارنی ہے. ہر چیز میں آئیڈیل ہیں. آپ کے اقوال جتنے بھی ہیں اس میں آپ کو ہم سب کو انہیں فالو کرنا ہے. آپ نے جو کچھ کیا ہے افعال, ان سب میں آپ کو فالو کرنا ہے. آپ کی تقریرات, جو کچھ بھی آپ کے سامنے ہوا اور آپ نے خاموشی اختیار کی, ہمیں آپ کو ان تمام چیزوں میں فالو کرنا ہے. آپ نے فیصلہ کر دیا, آپ نے مسئلے کا جواب دے دیا, آپ نے جہاں جب جو اسٹینڈ لے لیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اس میں ہمارے لیے کیا ہے؟ بہترین آئیڈیل ہے, نمونہ ہے. تو اصل کبیر, بنیادی جڑ ہے, یہ سب سے بڑا اصول ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام. اور اسی لیے یہ بات آپ کے سامنے رکھی جا رہی ہے کہ صرف اور صرف اگر کوئی اتباع کے لائق ہے اور جس کی اتباع لازم ہے, ضروری ہے, تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. میرے بھائیوں, قرآن کریم کی آیتوں کو اٹھا کر کے دیکھو. اگر اطاعت کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا کیا ہے تو اپنے ساتھ اگر کسی کو اطاعت میں جوڑا ہے تو صرف اور صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. سورۃ الفتح کی آیت کریمہ, اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کرے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کہا مانے, جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہا مانے, اس کا انجام کیا ہوگا؟ اللہ فرماتا یدخلہ جنات تجری من تحتها الانہار. اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی. اور اس کا انجام کیا ہوگا؟ اگر ایسا نہ کرے تو اس کا انجام کیا ہوگا؟ اطاعت نہ کرنے کا انجام, اتباع نہ کرنے کا انجام کیا ہوگا؟ وَمَنْ يَتَوَلَّ يُعَذِّبُهُ عَذَابًا أَلِيمًا. اور جو پیٹ پھیر لے گا, جو منہ پھیر لے گا, جو رکاوٹ پیدا کر کے آپ کا کہاں نہیں مانے گا. اللہ, اچھا یہ بھی مسئلہ یاد رہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی بات چل رہی ہے, آپ کی اتباع کی بات. آپ کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے, اللہ کی اطاعت آپ کی اطاعت ہے. جو کچھ بھی ہے وہ ایک ہی مرجع ہے. رب ذوالجلال نے جو کچھ چاہا, اللہ تعالیٰ کی مرضی جو کچھ ہے, اسی کو پہنچانے کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے تھے. تو آپ کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے, اللہ کی اطاعت آپ کی اطاعت ہے. اللہ کی اطاعت کرے اللہ کے رسول کی اطاعت نہ کرے, وہ اللہ کی اطاعت میں بھی جھوٹا ہے. اللہ کے رسول کی اطاعت کی بات کرے اور اللہ تعالیٰ کے کلام کی کسی بات کو ٹھکرا دے, وہ جھوٹا ہے اطاعت میں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی آیت کریمہ میں صراحت ہے, اطاعت اللہ کی ہوگی, اس کے رسول کی ہوگی, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں داخل فرمائے گا, ایسی جنتوں میں داخل فرمائے گا جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی. اور جو منہ موڑ لے گا, جو پیٹ پھیر لے گا, جو اعراض کرے گا, سرتا بھی کرے گا اور باتوں کو نہیں مانے گا, اللہ تعالیٰ اسے دردناک عذاب میں مبتلا فرما دے گا. کیوں اللہ کے رسول کی اتباع ضروری ہے؟
जन्नत में जाने के लिए ज़रूरी है। जन्नत नहीं पाओगे। अल्लाह के रसूल की इत्तिबा लाजिम क्यों है? उसका एक सबसे बड़ा जवाब अल्लाह तबारक तआला ने बतला दिया, इत्तिबा करोगे तो जन्नत में जाओगे, और मुंह फेर लोगे, पीठ फेर लोगे, हवाले दे करके कतराओगे तो अल्लाह तबारक तआला दर्दनाक अजाब में मुबतला फरमा देगा। ये इतनी बड़ी बात है मेरे भाइयों कि ये वमन यतवल्ला, जो पीठ फेरे, जो पीठ फेरे, जो मुंह फेर ले, जो ना माने, जो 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 अल्लाह तबारक तआला की कलाम के बाद अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी सुन्नत को मेरे भाइयों किसी भी एतबार से, किसी भी हवाले से, किसी बड़े का हवाला दे दे, किसी इमाम का हवाला दे दे, किसी बुजुर्ग का हवाला दे दे, बाप दादों का हवाला दे दे, पुरखों का हवाला दे दे, किसी भी चीज़ का, अपनी अक्ल का, अपनी लॉजिक का हवाला दे दे, किसी भी हवाले से अगर पीठ फेर ले, मुंह फेर ले, तो उसका अंजाम दर्दनाक अजाब है। इस मसले में कोई अदना, कोई आला, कोई छोटा उम्मत का, कोई बड़ा उम्मत का, कोई बच्चा, कोई जवान, कोई मर्द, कोई खातून, कोई नबी, कोई वली, कोई पीर, कोई मुर्शिद, सब बराबर हैं। इसको समझने के लिए एक नुक्ते को और समझें। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, ये मेरी इत्तिबा का मसला ऐसा है, उम्मत के लोगों समझ लो, मेरी इत्तिबा का मसला इतना नाजुक है कि अब जब मैं दुनिया में आ गया तो मेरी इत्तिबा के बगैर कोई जन्नत में जा ही नहीं सकता। तौरात का बहुत बड़ा फॉलो करने वाला रहा हो, हजरत मूसा का उम्मती हो, मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत में और आपकी सुन्नत को पूरे तौर पर फॉलो करने वाला हो, उस उम्मत का नेक तरीन मुत्तकी परहेजदार अल्लाह वाला इंसान क्यों ना हो, जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत और आपकी लाई हुई किताब की रोशनी में जन्नत का मुस्तहिक हो। अगर उसे मेरी नबूवत मिल गई, यानी उसके जीते जी मैं दुनिया में आ गया, उसे पता चल गया कि मैं आ गया हूं और कुरान करीम उतर रहा है और मैं भेजा जा चुका हूं, और ये जानने के बाद वो मुझ पर ईमान ना लाए, मेरा कहा ना माने, मेरी इत्तिबा ना करे, मेरी सुन्नत को जिंदगी में नाफिज ना करे, ये सोच करके छोड़ दे कि मैं तो मूसा अलैहिस्सलाम का उम्मती हूं, तौरात को तो मानता हूं, मूसा अलैहिस्सलाम की सुन्नत और सीरत को तो मानता हूं, तो मुझे जन्नत में जाने से कौन सी चीज रोक सकती है? अल्लाह के नबी ने फरमाया, वो हमेशा हमेश के लिए जहन्नमी होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा का मसला ऐसा है कि ये तो बात चल रही है उम्मते मुहम्मद, उम्मते मूसा अलैहिस्सलाम की, अल्लाह के नबी ने इससे ऊपर मसले को समझाया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा लाजिम क्यों है, इसको भी और मजीद समझें। अगर खुद मूसा अलैहिस्सलाम अगर फर्ज करो कि दुनिया में जिंदा होते तो वो अब नबी अलैहिस्सलाम के बाद उनकी भी ये हिम्मत ना होती कि वो अपनी किसी शरीयत की तरफ लोगों को बुलाना शुरू कर दें, वो खुद इस बात के पाबंद होते कि इत्तिबा करें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। लौकाना मूसा हैयन लमा वसियाहु इल्लत्तिबाई, अगर मूसा भी जिंदा होते तो उन्हें भी इससे ज्यादा की जरूरत ना होती, इससे ज्यादा की गुंजाइश ना होती कि वो मेरी इत्तिबा करें, मेरे पीछे चलें। और अमली नमूना भी आपके सामने आएगा। यहां तो अल्लाह के नबी ने फरमाया लौकाना, अगर मूसा होते फर्ज कर लो तो इत्तिबा किसकी करते? मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। ईसा अलैहिस्सलाम कुर्बे क़ियामत, क़ियामत की बड़ी निशानियों में से एक निशानी बनकर के आएंगे। हम सब जानते हैं 10 बड़ी निशानियों में से एक निशानी कौन है? नुज़ूल ईसा अलैहिस्सलाम दिमश्क की मस्जिद के मशरकी मीनारे पर फजर की नमाज से पहले नुज़ूल करने वाले हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाएंगे तो उस वक्त वो किस शरीयत के मुताबिक अमल करेंगे, किस शरीयत के मुताबिक लोगों को दावत देंगे, किस शरीयत के मुताबिक नमाज पढ़ेंगे, किस शरीयत को, किस कानून को फॉलो करेंगे, वो हमारे और आपके नबी, इंसानियत के नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत होगी, आपकी शरीयत होगी, आपके उम्मत के एक फर्द हजरत महदी अलैहिस्सलाम की इमामत में आपके पीछे खड़े होकर के नमाज पढ़ेंगे। बात वाज़े हो गई ना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत लाजिम क्यों है, आप ही की इत्तिबा ज़रूरी क्यों है?
सरसरी तौर पर अल्लाह तबारक व तआला के कलाम की आयतों में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में इस बात का खुलासा है। अल्लाह के नबी की इत्तबा ज़रूरी इसलिए है, लाजिम इसलिए है कि आपको जन्नत पानी है तो रसूल की इत्तबा करनी होगी, आपको जहन्नम से बचना है अल्लाह के रसूल की इत्तबा करना ज़रूरी है, आपको दुनिया में अमन चाहिए अल्लाह तबारक व तआला अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की इत्तबा करनी ज़रूरी है, आपको अल्लाह की मग़फ़िरत चाहिए, बख्शिश चाहिए अल्लाह के रसूल की इत्तबा करना ज़रूरी है, आपको अल्लाह तबारक को ताला की रिजामंदी चाहिए, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करना ज़रूरी है, आपको इस दुनिया की सारी सआदतें और आखिरत की सारी सआदतें हासिल करना है तो आपको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करनी है, आपको जिल्लत से बचना है, रुसवाई से बचना है, आपको दुनिया के अजाब से बचना है, फितनों से बचना है तो अल्लाह के रसूल मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करना ज़रूरी है। इस दर्जे में दुनिया का कोई मकाम, दुनिया के किसी भी शख्स को यह मकाम नहीं दिया गया, मुतलक इत्तिबा बगैर किसी कंडीशन के, बगैर किसी शर्त के, अगर किसी की इत्तिबा करना है जरूरी लाजिम है तो सिर्फ और सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस हवाले से अल्लाह के कलाम की आयतों में से एक दो आयतें और आपके सामने पढ़ूं मैं। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, वमन युत इल्लाह वर रसूल फाउलाइका मअल लदीन अनअम अल्लाह अलैहिम मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन वहसुना उलाइका रफीका। अल्लाह की इताअत करने वाले, अल्लाह के रसूल, जब अलिफ लाम के साथ रसूल आ जाए तो उसे कोई और रसूल मुराद नहीं होता, आखिरी नबी प्यारे रसूल अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुराद होते हैं। तो मैं युतिल्लाह वर रसूल, जो अल्लाह की इताअत करे और रसूल यानी मुहम्मद रसूलुल्लाह की इताअत करे, आपका कहाँ माने, फ़ाउलाइका मअल्लज़ीन अनअम अल्लाहु अलैहिम, तो वो उन लोगों के साथ होगा जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ है। ये है मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करने का अंजाम, उसका नतीजा, उसका सिला, उसका बेहतरीन बदला जो अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाएगा। क्या होगा? उन लोगों के साथ अल्लाह तबारक व तआला उसे रखेगा जिन पर अल्लाह ताला ने नेमतों की, इनामात की बरखा बरसाई है। और वो कौन है? अल्लाह ताला के अंबिया और रसूल अलैहि मुसल्लम, अल्लाह ताला के दूसरे दर्जे के बंदे सिद्दीकीन, उनके बाद कौन है? शुहदा, जिनका मकाम कितना ऊंचा है, वस्सालिहीन, और अल्लाह के आम नेक बंदे, वह हसुना उलाई का रफीका, और इससे अच्छे साथी हो कौन सकते हैं, इससे अच्छा साथी और कौन हो सकता है, ये सबसे बेहतरीन साथी हैं जिनके साथ अल्लाह तबारक व तआला इन लोगों को रहने की तौफीक अता फरमाएगा जो अल्लाह की इताअत करेंगे और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहां मानेंगे। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की वो हदीस जिसमें आप अलैहिस्सलाम ने एक आम कायदा बयान कर दिया, आप अलैहिस्सलाम की इत्तिबा और इताअत और जन्नत का दाखिला, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और इत्तिबा और जन्नत का दाखिला एकदम मशरूत और लाजिम मलजूम है, कोई और रास्ता नहीं है इसके अलावा, कोई और शॉर्टकट नहीं है, कोई वाया रास्ता नहीं है, आपको हतमी तौर पर, हमको हतमी तौर पर जन्नत के लिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करना ज़रूरी है। कुल्लु उम्मती यदखुलून अल्जन्नत इल्ला मन अबा, मेरी उम्मत के सारे लोग जन्नत में दाखिल होंगे सिवाय उनके, उसके जो इनकार करे, सब जन्नत में जाएंगे सिवाय उसके जो इनकार कर दे मुझे नहीं जाना जन्नत में, जो इनकार करे वही जन्नत में नहीं जाएगा, बकिया सब के सब मेरी उम्मत के जन्नत में जाएंगे। साहबा ने पूछा, वमन याबा या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, भला जन्नत में जाने से कौन इनकार करेगा, जन्नत में जाने से कौन इनकार करेगा, ऐसा भी कोई बदबख्त होगा, ऐसा भी कोई बदकिस्मत होगा जो जन्नत में जाने से इनकार कर दे? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उसका निचोड़ बतलाया, कहना क्या चाहते हैं, बतलाना क्या चाहते हैं, जन्नत में दाखिल होना, जन्नत में जाना और जन्नत में जाने से इनकार करने का मतलब क्या होता है? अल्लाह के नबी ने फरमा दिया, मन अताअनी दखलल जन्ना व मन असानी फकद अबा, यह है उसूल जाप्ता, जो मेरा कहा माने वो जन्नत में दाखिल हुआ, और जिसने मेरी नाफरमानी की उसी ने जन्नत में जाने से इनकार कर दिया। मेरा कहा माना तो जन्नत में दाखिल हुआ, और मेरा कहा नहीं माना तो उसी ने जन्नत में जाने से इनकार कर दिया। अल्लाह की कसम है मेरे भाइयों, इससे बड़ी ताबीर कोई दुनिया में आपको
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा और आपकी लाजमी इत्तिबा के लिए और उसके नेक और बड़े सिले और बदले के हवाले से कोई और ताबीर नहीं मिल सकती है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने साफ साफ फरमा दिया और हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इसी बात को समझाया था। एक नमाज के मसले में कोई आदमी नमाज पढ़े, उसे ताकत हो मस्जिद में आने की, बाजमात नमाज पढ़ने की ताकत हो, आ सकता हो, लेकिन सुस्ती करे, काहिली करे और अपनी दुनियावी ज़रूरियात को मुकद्दम करते हुए वो बाजमात नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में हाजिर ना हो बल्कि अपने घर में ही नमाज पढ़ ले, जब चाहे देर करके, सवेर करके, काम ख़त्म करके, जॉब से फारिग हो करके, सो करके, उठ करके, आराम करने के बाद जब फारिग हो जाए अपने घर में नमाज पढ़ ले और मुतमईन हो जाए कि नमाज तो मैंने पढ़ लिया है। इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया था, उन्होंने फरमाया था, हदीस तो लंबी है, उसका जो खास टुकड़ा जो यहाँ मकसूद है आपके सामने जिक्र करना, उसमें इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, कहते हैं अगर तुम लोग ऐसे ही अपने घरों में नमाज पढ़ लोगे जैसे ये भगोड़ा या पीछे रहने वाला मुतखल्लिफ सुस्त और काहिल आदमी अपने घर में नमाज पढ़ लेता है, ला तरक तुम सुन्नत नबीकुम, तो याद रखो ऐसा करने की वजह से तो तुम अपनी ऐसा करने की वजह से तुम अपने नबी की सुन्नत को छोड़ दोगे, अपने नबी की सुन्नत को छोड़ दोगे। वलौ तरक तुम सुन्नत नबीकुम, और अगर तुम अपने नबी की सुन्नत को छोड़ दोगे, जिस नबी की सुन्नत लाजिम है उसकी इत्तिबा करना, जिस नबी की सुन्नत की इत्तिबा करना लाजिम है, अगर तुमने ऐसा किया, घर में नमाज पढ़ लिए, ताकत के बावजूद, कुव्वत के बावजूद, आने के इम्कानात के बावजूद, कोई उज़र नहीं है, बिला उज़र तुमने ये काम किया, तो तुमने नबी की सुन्नत को छोड़ दिया, और अगर तुमने अपने नबी की सुन्नत को छोड़ दिया तो अंजाम क्या होगा, लव तरक तुम सुन्नत नबीकुम लवलल तुम, तो तुम यकीनन गुमराह हो जाओगे। नबी की सुन्नत को छोड़ना गुमराही है, हिदायत की दुआ करने के साथ साथ नबी की सुन्नतों की तलाश करना जरूरी है। कोई मसला दुनिया में इस्लाम से निस्बत रखने वाला, उसका ताल्लुक अल्लाह की तौहीद इलाह से हो, रुबूबियत से हो, अस्माउ सिफात से हो, दीगर औसाफ और खूबियों से हो, कमालात से हो, अल्लाह ताला की इबादत से हो, बंदगी के मसाइल से हो, फराइज से हो, उसका ताल्लुक निकाह तलाक से हो, उसका ताल्लुक सुनन और मुस्तहबात से हो, उसका ताल्लुक कारोबार से, बिजनेस से, जॉब से, उसका ताल्लुक अखलाक से, किरदार से, सियासत से, उसका ताल्लुक उठने बैठने, खाने पीने, सोने जागने, रास्ता चलने से भी उसका ताल्लुक हो, अदना से अदना, छोटा से छोटा मसला क्यों ना हो, हर मसले में तलाश होनी चाहिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की। कहाँ है सुन्नत, कहाँ है रास्ता, कहाँ है नबी का आइडियल, कहाँ है नबी अलैहिस्सलाम का उस्वा, ये हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। अगर हमने ऐसा ना किया, इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा था, लव तरक तुम सुन्नत नबीकुम लदलल तुम, अपने नबी की सुन्नत को छोड़ोगे यकीनन गुमराह हो जाओगे, गुम रही है ये। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, बार बार ए अल्लाह हमें सिरात मुस्तकीम पर चला, ए अल्लाह तू हमें हिदायत अता फरमा। हिदायत की दुआ हम ज़रूर करते हैं लेकिन उसके असबाब पर न चलें तो हिदायत कैसे मिल सकती है मेरे भाइयों। दुआओं से काम नहीं चलता, दुआओं के साथ साथ इखलास के साथ रास्ते की तलाश भी होनी चाहिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, फ़इन खैरल हुदा हुदा मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे बेहतरीन रास्ता तरीका आइडियल उस्वा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता है, ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का रास्ता। मेरे भाइयों इस हवाले से बहुत सारी बातें हैं, आप जानते हैं इत्तिबाए सुन्नत का मौजू दलाइल से भरा हुआ है, उन आयतों में मैं दाखिल भी नहीं होना चाहता और ना उसकी ज़रूरत महसूस करता हूं, क्योंकि एक दो बातें भी अगर हमने समझने की कोशिश की तो एक दो बातें भी समझने के लिए काफ़ी हैं, और अगर हमने समझने की कोशिश ना की तो दफ्तर का दफ्तर भी ना काफ़ी है, उम्र की उम्र ना काफ़ी है। इसलिए अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें और आपको इत्तिबाए सुन्नत लाजिम है इसे समझने की तौफीक अता फरमाए। इत्तिबाए सुन्नत इसलिए भी ज़रूरी है कि अगर सुन्नत को हमने अपनी आँखों के सामने ना रखा तो अल्लाह की इबादत का कोई काम अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगा। जब हम कहते हैं मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसी वक्त हम चार बातों का इकरार करते हैं। कोई भी बंदा
जब कलमे तौहीद को रिसालत को पढ़ता है और कहता है मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो चार बातों का इकरार करता है, चार। नंबर एक, इस कलमे को पढ़ने के बाद से लेकर अब मरते दम तक, नंबर एक, जिन बातों का भी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम हुक्म देंगे उसको सारी की सारी बातों को मानेगा, हर हुक्म पर नबी के चलेगा, हर हुक्म पर अमल करेगा। नंबर दो, जिस जिस बात से नबी ने मना कर दिया है उससे बाज रहेगा, कोई मुखालफत नहीं करेगा। नंबर तीन, जिस बात की खबर दी है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उन तमाम खबरों की तस्दीक करेगा, आपको सच्चा मानेगा, अपनी अकल के घोड़े नहीं दौड़ाएगा, अपनी अकलानियत को नहीं लाएगा, अपनी लॉजिक, अपनी दानिश्वरी, अपनी ज़हानत, फतानत और टैलेंट के हवाले नहीं देगा, जैसे आज दुनिया में माहौल बन गया है। हर आदमी अपनी अकल की कसौटी पर सब कुछ परखता है, तो किताब और सुन्नत को भी अपनी अक्ल पर परखने की कोशिश करता है कि मेरी अक्ल में बात बैठेगी तो मान लूंगा और नहीं बैठेगी तो इनकार कर दूंगा। यह सूरत हाल बन रही है, जो कुछ भी अल्लाह के नबी ने बतलाया उसे आप उसमें आपकी तस्दीक करना, नंबर तीन। नंबर चार और आखिरी बात, अल्लाह ताला की इबादत उसी तरीके से करेगा जो तरीका मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हमें मिला है। वअल्लाह युअबदल्लाह इल्ला बिमा शरअ, इस बात को भी हम मानते हैं, इकरार करते हैं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के इकरार में कि अब इस कलमे को पढ़ने के बाद अल्लाह की इबादत का तरीका वही होगा जो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। मेरे भाइयों, तो ज़िंदगी के तमाम तरगोशों में अगर हमने कोई नेकी का काम, अल्लाह की रिज़ा का काम, सवाब का काम, गुनाह से बचने का काम किया लेकिन तरीका मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं था, तो अल्लाह ताला की बारगाह में वो अमल रद्द कर दिया जाएगा। मन अमिला अमल लैसा अलैहि अमरुना फहुवा रद्दुन, कोई भी अमल जिसने किया और उसका तरीका हमारा तरीका नहीं था तो वो अमल अल्लाह की बारगाह में मर्दूद है, नाकाबिल एतबार है। मन अहदसा फी अमरिना हादा मा लैसा मिन्हु फहुवा रद्दुन, जिसने हमारे इस मामले में, हमारी सुन्नत में, हमारे दीन में, इस्लाम में कोई नया तरीका निकाला जिसका उससे कोई ताल्लुक नहीं है तो वो मर्दूद है, नाकाबिल एतबार है। अल्लाह के कलाम की आयतें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीस हैं। मैं आपके सामने एक मिसाल भी पेश करना चाहता हूँ, एक मिसाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तिबा कितनी ज़रूरी है, इस हवाले से एक आयत करीमा और उसके बाद उसी के हवाले से एक छोटा सा नमूना आपके सामने पेश करता हूँ और फिर अपनी बात को आगे बढ़ाता हूँ। मेरे भाइयों, कुरान करीम की आयत में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, फल यहज़र अल्लज़ीना युखालिफूना अन अम्रिही अन तुसीबहुम फितनतुन औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम, जो लोग रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की मुखालफत करते हैं उन्हें इस बात से डरना चाहिए, चौकन्ना रहना चाहिए, खौफ करना चाहिए कि ऐसा करने के नतीजे में कोई फितना उसके ऊपर ना आ जाए, किसी फितने में मुबतला ना हो जाए या अल्लाह ताला की तरफ से कोई दर्दनाक अजाब ना उसके ऊपर उतर जाए। ये आयत करीमा और इसका तर्जमा आप याद रखिए, हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का, आप जानते हैं मदीना तैयबा में मस्जिद नबवी में बरसों तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का दर्स देने वाले, आपकी हदीसों की नचरोशात करने वाले, मुअत्ता के नाम से दुनिया की पहली हदीस की किताब लिखने वाले इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद नबी में बैठे हुए हैं, एक शख्स उनकी खिदमत में हाजिर होता है और वो कहता है, इमाम साहब एक मसला पूछने के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, वो मसला बतला दीजिए। बोलो मसला क्या है? मसला ये है इमाम साहब कि मैं उमरा करने जाना चाहता हूँ, मदीने से उमरा करने के लिए जाना चाहता है, मदीने से मक्का आना चाहता है, मैं उमरा करने जाना चाहता हूँ, मैं पूछना ये चाहता हूँ कि एहराम कहाँ से बांधूँ, एहराम कहां से बात हुई, यानी लब्बई का उमरा कहां से बोलूं। उन्होंने कहा, जहां से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और आपके सहाबा ने एहराम बांधा है वहीं से तुम भी बांध लो। कहा, कहां से बांध लूं? कहा, यहां से ढाई तीन किलोमीटर के फासले पर, मस्जिद नबवी से ढाई तीन किलोमीटर के फासले पर जुल हुलैफा नामी जगह है, वहां से अल्लाह के नबी एहराम पहना करते थे और वहां आप लब्बैक बोल करके अपना हज और उमरा शुरू किया करते थे, तुम भी वहीं चले जाओ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत यही है। उस शख्स ने कहा कि अच्छा ये बताइए
कि अगर मैं यही मस्जिद नबवी से अहराम बांध लूं तो आपका क्या ख्याल है भाई? ज़ुल्हुलैफ़ा का मकाम और इस मस्जिद नबवी का मकाम और दर्जा, दोनों के मकाम और दर्जे का अगर हम मुआज़ना करें तो अल्लाह के नबी के मस्जिद का मकाम तो बहुत ऊंचा है। तो बजाय इसके कि मैं वहां से अहराम बांधूं यानी वहां लब्बैक कहूं, उससे बेहतर क्या नहीं है कि मैं यहीं से लब्बैक कह दूं? इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने फरमाया कि नहीं नहीं, ऐसा मत करो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां से अहराम किया है तो आप भी वहीं से अहराम करूं। ऐसा नहीं करोगे तो फिर अच्छा नहीं है, फितने का डर है। अगर ऐसा नहीं करोगे, नहीं मानोगे, बार बार इसरार किया उसने, कहा अगर नहीं मानोगे तो फितने का डर है, खतरा है कि कोई फितना तुम्हारे ऊपर ना उतर जाए। उस आदमी के ऊपर नाराजगी, नाराज होने लगा और नाराज होकर के उसने कहा अय्यु फितनतिन हाजिही इन्नमा हिया अम्यालुन अजीदुहा। इमाम साहब, कौन सा बड़ा मसला है इसमें, फितने की कौन सी बात आ गई, क्या फितना हो जाएगा? ये चंद मील तो है, चंद मील की दूरी है बस, दो ही तीन मीली का मील का तो फासला है, यहां से पहनूं वहां से पहनूं, वहां से पहनूं यहां से पहनूं, इसमें फितने की कौन सी बात हो जाएगी? इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने फरमाया कि भाई नहीं मानते हो तो फितने का डर है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में फरमाता है फल यहदरिल लदीना युखालिफून अन अम्रिही अन तुसीबहुम फितना औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम। अल्लाह फरमाता है अल्लाह के रसूल के हुक्म की मुखालफत करने वालों को डरना चाहिए कि कहीं उनके ऊपर कोई फितना ना आ जाए, कोई फितना पकड़ ना ले उन्हें, या उनके ऊपर कोई दर्दनाक अजाब ना आ जाए। अल्लाह का कलाम कहता है कि हुक्म रसूल की मुखालफत करोगे तो फितने में गिरफ्तार हो सकते हो। अब सवाल यह पैदा होता है कि फितना वो है क्या? फितना वो क्या है, क्या है फितना? फितना वो है, इमाम अहमद बिन हम्बल फरमाते हैं, कहते हैं फितना ये है कि अगर रसूल का हुक्म नहीं माना, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा नहीं किया, या अल्लाह के रसूल की इत्तिबा करना लाजिम नहीं समझा, तो खतरा है कि उसके दिल में कजी और टेढ़ापन पैदा हो जाएगा। उसके दिल में क्या पैदा हो जाएगा? कजी पैदा हो जाएगी, टेढ़ापन पैदा हो जाएगा, और फिर वो अल्लाह तबारक तआला से तौफीक भी मांगेगा तो अल्लाह उसको तौफीक से महरूम कर देगा, बिदात में पड़ जाएगा, शिर्क में पड़ जाएगा, हिदायत अल्लाह तबारक तआला उससे छीन लेगा, इस बात का खतरा है। आज मेरे भाइयों, मैं कहना चाहता हूं इस पैगाम को आम करने की जरूरत है, जिम्मेदारान ने इत्तिबाए रसूल ही लाजिम क्यों, इस उनवान का इंतखाब इसलिए किया है ताकि हम सारे मुसलमान, करीब के, दूर के, बस्ती के, यहां के, वहां के, जहां भी हम रहते बसते हों, अल्लाह तबारक तआला हमें इस नुक्ते को समझने की तौफीक अता फरमाए कि दीन का मसला है तो इत्तिबा के काबिल सिर्फ और सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अकीदे का मसला है, नबी का तरीका लाओ, सुन्नत लाओ। ईमान का मसला है, नबी की सुन्नत तलाश करो। इबादत का मसला है, सुन्नत तलाश करो। नमाज कैसे पढ़ी जाए, सुन्नत तलाश करो। नमाज में क्या क्या करना है, सुन्नत तलाश करो। नबी अली सलातुस्सलाम की सुन्नतों की तलाश करके जैसे नमाज पढ़ी है वैसे नमाज पढ़ो। मालिक बिन हुवैरिस रजी अल्लाह तआला अन्हु से अल्लाह के नबी ने फरमाया था चलते चलते 20 दिन तक तरबियत देते रहे, 20 दिन तक सुन्नत का इल्म सिखाते रहे, और उसके बाद जब वो नौजवानों की जमात अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास से इल्म हासिल करके जाने लगी, घर को रुखसत होने लगी, तो अल्लाह के नबी ने नसीहत करते हुए फरमाया था सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली। देखो अजीजो, जा रहे हो तुम इल्म हासिल करके, तुमने अकीदा सीखा है, तुमने ईमान सीखा है, तुमने नमाज सीखी है, फराइज सीखे, दीगर शरीयत के मसाइल सीखे हैं, तौहीद के बाद सबसे ऊंचा मकाम ईमान के बाद अल्लाह ताला की इस फरीजे नमाज का मकाम है। सल्लू कमार आई ताकीद के साथ जा रहे हो ना, गड़बड़ी ना होने पाए, कोई और तरीका नहीं पकड़ लेना नमाज के सिलसिले में, जैसे तुमने मुझे 20 दिनों तक नमाज पढ़ते हुए अपनी आंखों से देखा है वैसे ही नमाज पढ़ना। सल्लू कमार आई तुमूनी, यहां नुकता याद रखना, क्या कहा अल्लाह के नबी ने, वैसे ही नमाज पढ़ना जैसे तुमने मुझे नमाज पढ़ते हुए देखा है, यानी आपने अपने अमल को उसवा बना करके बतलाया, आपने ये नहीं कहा नमाज वैसे पढ़ना जैसे तुमने मुझे नमाज का तरीका बताते हुए सुना है, आपने क्या फरमाया,
जैसे तुमने मुझे नमाज का हुक्म देते हुए तरीका बताते हुए सुना है वैसे ही नहीं, बल्कि आपने उसके साथ साथ सुनने के साथ साथ जबान के साथ साथ अमल, जैसे तुमने अपनी आंखों से मुझे अमल करते हुए देखा है नमाज में, जैसे पढ़ता था जैसे पढ़ता हूं तुम भी वैसे ही नमाज पढ़ना। मुसलमान तलाश करे कि नबी की नमाज का तरीका क्या था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमाज में क़याम कैसा था, रुकू कैसा था, कौमा कैसा था, सजदा कैसा था, तशहुद कैसा था, दुआएं कब थी, कैसे थी, हरकात सकनात अफ़आल और ऐसे ही सारे के सारे काम, सब कुछ कमा रअयतुमुनी उसल्ली, जैसे तुमने मुझे नमाज पढ़ती हुई देखा है। मेरे भाइयों, यही वो चीज़ है जिसकी तालीम सहाबे किराम ने दी। हमने इब्ने मसूद का नाम आपके सामने लिया रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु, और यही सारे सहाबे किराम का आइडियल था। अगर कहीं कभी कोई मुखालफत देखी तो गैरत आ गई ईमान की, गैरत आ गई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की तिबा के खिलाफ मुखालफत करने के मसले में गैरत आ गई। इब्ने मसूद रजी अल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु के सामने, मेरे भाइयों वाकया मशहूर है, सिर्फ इशारा करके बात आगे बढ़ा दूंगा मैं। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मसला बतलाया हज तमत्तो करना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से साबित है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के हुक्म से, आपके कौल से हज तमत्तो करना साबित है, हुक्म दिया है आपने। आप अलैहिस्सलाम ने ज़िंदगी में एक हज किया है, वो हज आपका किरान था, तमत्तो नहीं था, किरान आपने किया था, और आपने वजह बतलाई थी कि मैं किरान इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि कुर्बानी के जानवर साथ लेकर के आया हूँ, जो भी कुर्बानी का जानवर साथ लेकर के आए हों वो मेरे साथ किरान करें, लेकिन जो कुर्बानी का जानवर साथ ना लेकर के आए हों वो सब के सब तमत्तो करें, अपने उम्रे को मुकम्मल करके हलाल हो जाएं और फिर 8 तारीख को हज का एहराम बांध करके फिर हज के आमाल को मुकम्मल करें। मेरे भाइयों, ये मसला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला ने समझाया। अब इस मसले का जिक्र करने के बाद, नबी की हदीस का तस्करा आने के बाद, बाज सहाबा ने या बाज लोगों ने इस बात को सुनने के बाद कहा, लेकिन हजरते अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु का और उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु का मौकिफ और उनका मसलक इस सिलसिले में कुछ और है, वो शायद हज तमत्तो से मना करते हैं। अबू बकर सिद्दीक और उमर बिन खत्ताब हज तमत्तो से मना करते हैं। इल्म बसा औकात नहीं आता है, इल्म ना होने की बुनियाद पर कोई साहबी मना कर सकता है, लेकिन इल्म आ जाने के बाद ये इस बात का तसव्वुर नहीं किया जा सकता कि कोई सहाबी रसूल भी, मेरे भाइयों इतना ऊंचा मकाम सहाबियत का है, कोई अल्लाह के नबी की एक अदना सी सुन्नत को रद्द कर देगा या उसके मुकाबले में कोई अपनी बात पेश करेगा। बहरहाल क्या कहा, अबू बकर उमर साहिबैन मना करते हैं हज तमत्तो से। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने वो तारीखी जुमला कहा था, नबी की तिबा लाजिम है, नबी की तिबा के सामने दुनिया के किसी भी ऊंचे से ऊंचे मकाम के आदमी का भी हवाला नहीं दिया जा सकता है। मैं तुम्हारे सामने अल्लाह के रसूल की हदीस पेश कर रहा हूं, आपके सामने हदीस रसूल बयान कर रहा हूं, काला रसूलुल्लाह कहता हूं, अकूलु काला रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल ने फरमाया है, और तकूलूना काला अबू बकरिन व उमर, और तुम कहते हो कि अबू बकर ने कहा है, उमर बिन खत्ताब ने कहा है। इतनी बड़ी जुरत नबी की सुन्नत को सुनने के बाद और आपके हुक्म के बाद मुझे खतरा है, अख्शा अन तंजिला अलैकुम हिजारतुम मिनस समा, मुझे डर है कि तुम पर आसमान से पत्थरों की बारिश ना हो जाए और तुम अल्लाह के अजाब में मुब्तला ना कर दिए जाओ। ये इत्तिबाए सुन्नत लाजिम है, इस्तिस्ना किसी का नहीं, ना हजरते मूसा अलैहिस्सलाम का इस्तिस्ना भी नहीं, हजरत ईसा का भी इस्तिस्ना नहीं है, और इस उम्मत के अफराद हजरत अबू बकर सिद्दीक से ऊंचा कोई दुनिया में है? अंबिया को अगर आप अलग कर दें तो अंबिया अलैहिस्सलाम के बाद सारी दुनिया में सबसे ऊंचे मकाम के मालिक अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनकी भी बात को किसी भी सूरत में नबी के हुक्म के सामने पेश नहीं किया जा सकता है। यही तालीम सब देते रहे अइम्मे हदीस हज़रात सहाबे किराम के बाद ताबईन, उनके बाद तबे ताबईन, मेरे भाइयों उनके बाद अतबाए ताबईन, और वही दौर है हज़रात मुहद्दिसीन का, बल्कि उनसे पहले से ये दौर शुरू हो गया हज़रात अइम्मे अरबा
रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन का, हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, हजरत इमाम मालिक, हजरत इमाम शाफई और हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन, इन सब का दौर 80 से लेकर 241 हिजरी तक खत्म हो गया। इन अंबिया की तालीम उठा करके देखो, इनकी फरामीन को देखो, इनकी ताकीदात को देखो, इन्होंने अपने शागिर्दों को, अपने शागिर्दों को, अपने अपने तलबा को, अपने सामने रहने वालों को, अपने मुखातबीन को, उम्मत के लोगों को, दुनिया के लोगों को किस बात की तालीम दी है? सबको एक तरफ से पढ़ते जाओ पूरे पूरी सराहत के साथ। मेरे भाइयों, अल्लामा फुल्लानी रहमतुल्लाह अलैह ने, जो अरब इधर अफ्रीका सूदान के चोटी के बड़े आलिम हैं और आज से तकरीबन 250 साल के पहले के इमाम और आलिम हैं, उन्होंने अपनी किताब इकाज़ु हिमम उलिल अबसार के अंदर सारे अइम्मे अरबा, माँ अबू हनीफा, मालिक, शाफी, अहमद बिन हम्बल, सारे अइम्मा की अकवाल, फरमूदात, उनके फरामीन, उनकी ताकीदात, उनकी तलकीनात को तफसील से बयान किया है। सारे अइम्मा भी इसी बात की दावत देते रहे, उम्मत के लोगों, शागिर्दों, साथियों, याद रखो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा लाजिम है। कोई भी आप में से कोई भी नबी की सुन्नत के सामने हमारे किसी कौल को, हमारे किसी फतवे को, हमारे किसी मसले को मुकद्दम ना करे, कोई ना करे। अगर कोई ऐसा करेगा फहुआ आला शफा हलका, अगर किसी ने नबी की सुन्नत के सामने मेरी बात को आगे बढ़ा दिया, सुन्नत आई और कहा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का मसलक यह है, सुन्नत आई और कहा इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का मसलक यह है, सुन्नत आई और कहा इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का मसलक यह है, सुन्नत आई और कहा इमाम अहमद बिन हंबल का मसलक यह है, अगर किसी ने यह काम किया फहुआ आला शफा हलका, तो वो हिलाकत के गढ़े के किनारे है। कब डूब जाए, कब बर्बाद हो जाए, कब जलालत की खाई में गिर जाए, कोई गारंटी नहीं है, कुछ नहीं कहा जा सकता। इमाम अबू हनीफा से लेकर मालिक, शाफी, अहमद सब ने कहा। मेरे भाइयों, मैं चाहता हूं कि एक बात दो बात की तरफ इशारा कर दूं। इमाम मालिक के बारे में तो सभी जानते हैं, अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का वो कौल सब जानते हैं। सही हदीस मेरा मसलक है, सही हदीस मेरा मसलक है। हदीस देखो, अगर मेरी कोई बात नबी की सुन्नत के खिलाफ हो जाए तो मेरी सुन्नत को इज़रिबू फज़रिबू बिकौलिल हाइत व खुज़ू बिकौलि रसूलिल्लाह, मेरी बात को दीवार पर मारो और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान गले लगा लो, क्योंकि उसी की मैं भी इत्तिबा करता हूँ, उसी की मैं भी तलाश करता हूँ, उसके सिवा मुझे भी कुछ नहीं चाहिए। अगर इसलिए मेरा मसला कहीं गलत हो जाए, सुन्नत के खिलाफ हो जाए, तो सुन्नत को गले लगाना, मेरी बात को दीवार पर मार देना। और आगे चल करके कहा हरामन, सुन लो उम्मत के लोगो, मानने वालों, शागिर्दों, साथियों, सुनो, हरामन आला मन युफ्तिया बी कलामी वलम यारिफ दलीली वलम यालम दलीली यालम दलीली या वलम यालम मिन आईना कुलना हो। हराम है किसी आदमी पर कि मेरी कौल के मुताबिक फतवा दे, मेरे कौल के मुताबिक फतवा दे दे। इमाम अबू हनीफा ने हराम कहा, इमाम हनीफा ने हलाल कहा, इमाम अबू हनीफा ने जायज़ कहा, नाजायज़ कहा, फला कहा, फला कहा। हराम है किसी आदमी के लिए ऐसी बात कहना, मेरे हवाले से कोई फतवा देना, कोई मसला बतलाना, जब तक कि उसे पता ना हो कि मेरे उस फतवे की दलील क्या है, किस आयत की बुनियाद पर मैंने वो फतवा दिया है, किस हदीस की बुनियाद पर मैंने वो फतवा दिया है। असल तो वो कुरान की आयत है, असल तो वो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है। मेरे कौल का कोई एतबार नहीं है, मैंने कुछ भी कहा है पहले ये पता लगाओ कि वो मेरी बात सुन्नत के मुताबिक है कि नहीं, कुरान की आयत के मुताबिक है कि नहीं। अगर है तो बयान करो, वरना हराम है मेरे कौल के मुताबिक फतवा देना। ये तालीम है। अल्लाह उन्हें अपनी रहमतों के साए में जगह अता फरमाए। इतना मुखलिस इमाम दुनिया का, इतना मुखलिस इमाम,
हराम कर दिया अपने मानने वालों के ऊपर कि मेरा कोई फतवा नकल नहीं किया जा सकता जब तक कि मेरी दलील का पता ना हो, क्योंकि मैं दलील चाहता हूं, मैं आयत चाहता हूं अल्लाह की कलाम की, मैं सुन्नत चाहता हूं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। मैं इसलिए नहीं आया दुनिया के अंदर कि अपनी बात का फतवा दूं, अपनी ख्वाहिशात का फतवा दूं, अपनी बात लोगों के सामने पेश करूं। मुझे मैं इसलिए नहीं आया हूं, इसलिए मेरे कौल को नहीं, मेरे कौल की दलील तलाश करो। सुन्नत क्या है, सुन्नत क्या है, आयत क्या है, सहाबा का फरमान क्या है, उसवा क्या है, उसकी तलाश करो। इमाम शाफी इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने क्या कहा, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने, और वो जुमले बड़े कीमती हैं, उन्होंने कब्र नबी की तरफ इशारा करके कहा था, मस्जिद नबवी में ही दरस हदीस देते थे, कब्र नबी पास में थी, इशारा करके कहा था, कुल्लुन रादुन व मर्दुदुन अलैह, हर एक की बात को लिया भी जा सकता है, छोड़ा भी जा सकता है, किसी की बात को रद्द भी किया जा सकता है, और किसी की बात आपकी बात को रद्द भी कर सकती है, सिवाय इस कब्र वाले के, इस अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र की तरफ इशारा करके कहा, इनकी बात को रद्द नहीं किया जा सकता। कुल्लुन युखज़ बिकौलिही व युरद, हर एक की बात को लिया भी जा सकता है, छोड़ा भी जा सकता है। मैं कुछ कहूँ, आप ले भी सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। इमाम अबू हनीफा कुछ कहें, आप ले भी सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। मालिक शाफी अहमद बिन हम्बल कुछ कहें, आप ले भी सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। अबू बकर उमर कुछ कहें, आप ले भी सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। लेकिन इस कब्र वाले की किसी बात को कभी रद्द नहीं किया जा सकता। नबी ने कह दिया, बात हतमी हो गई, अब कोई रद्द करने की जरूरत नहीं कर सकता। ये इमाम मालिक का काम था। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने क्या कहा, और ये तो सुन्नत के इमाम हैं, सुन्नत के इमाम। जहां जहां इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का तस्किरा आता है और उनके अकवाल सुन्नत की ताकीद के सिलसिले में जब उलमा बयान करते हैं तो कहते हैं, जितने अकवाल इमाम शाफी ने सुन्नत की इत्तिबा के बारे में बयान फरमाए हैं, चारों इमामों में से उतने अकवाल किसी के नहीं मिलते हैं। इमाम शाफी ने कहा था, अजमा अल मुस्लिमूना, पूरे मुसलमानों का इजमा है, सारे मुसलमानों का इत्तिफाक है, सारे मुसलमानों का इत्तिफाक है, कोई तफरीक नहीं, मुसलमानों का इत्तिफाक है। क्या इस बात का इत्तिफाक है, जिसके सामने रसूल की सुन्नत जाहिर हो जाए, आ जाए नबी की सुन्नत जिसके सामने, उसके लिए किसी की बुनियाद पर, किसी के कौल की बुनियाद पर, किसी के हवाले की बुनियाद पर उस सुन्नत को छोड़ देना हराम है, किसी के लिए जायज नहीं है। जिसके सामने सुन्नत वाजे हो जाए, अहद, दुनिया में किसी की बात की बुनियाद पर, अबू बकर उमर उस्मान अली क्यों ना हो, ताबीन क्यों ना हो, तबे ताबीन क्यों ना हो, मुहद्दिसीन बुखारी मुस्लिम क्यों ना हो, अइमे अरबा रहमतुल्लाह अलैहिम, उनके बाद क्या इम्मा, उनके बाद क्या इम्मा, आज तक क़यामत तक सारे के सारे लोगों की तरफ अहद, किसी की बात का हवाला दे करके, किसी का कौल, किसी का फतवा, किसी का मसलक, किसी का भी हवाला दे करके उस सुन्नत को छोड़ देना जायज नहीं। सारे मुसलमानों का इजमा है, सारे मुसलमानों का इजमा है। इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के अकवाल भी बहुत सारे। इमाम शाफी की बात में कह रहा था, एक बात और अर्ज कर दूं, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, अगर किसी को रास्ते में चलते हुए, सुनना गौर से मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, साथियों, अजीजों, सुनना माओ बहनों, इमाम शाफी ने कहा, अगर कोई रास्ता चल रहा हो और रास्ता चलते हुए उसे कोई कागज का टुकड़ा मिल जाए, उस कागज के टुकड़े पर कोई अल्लाह के नबी की हदीस लिखी हुई हो, अल्लाह के रसूल ने फरमाया है, अल्लाह के नबी का कौल है, आपका अमल है, उस पर्ची को उठा ले और आगे चल करके कोई मिल जाए उसको, तो कह दे कि इमाम शाफी ने हदीस बयान की है। बात समझे कि नहीं समझे, इमाम शाफी को नहीं मालूम कि हदीस क्या है क्या नहीं है, लेकिन हदीस अगर तुझे मिल जाए, तुम्हें मिल जाए रास्ते में चलते हुए, तो उस हदीस को शाफी के हवाले से भी बयान कर दो, क्योंकि मैं तो सुन्नत ही पर अमल करने का, सुन्नत ही की तलाश करने का इमाम हूं, मैं सुन्नत ही चाहता हूं, सुन्नत ही मेरा मसलक है, सुन्नत ही मेरा कौल है, सुन्नत ही मेरा फतवा है, ये सब कुछ मेरा मसलक है, इसलिए कोई मसला नहीं है। हदीस जहां तुमको मिल जाए उसे मेरे भी, उसे भी मेरे हवाले से बयान कर सकते हो। आप अंदाजा लगाइए किस कदर जज्बा था सुन्नत का इन अइम्मा के यहां। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, याद रखो, यही वो जज्बा होना चाहिए तमाम मुसलमानों को,
इस मसलक को, इस मनहज को पकड़ लेना है। ये मनहज कुरान का, ये रास्ता सुन्नत का, ये रास्ता सहाबे किराम का, ये रास्ता ताबीन का, तबे ताबीन का, ये रास्ता अइमे अरबा रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन का, ये रास्ता अइमे मुहद्दिसीन का, ये रास्ता फुकहा का, ये रास्ता मुतकल्लिमीन का, ये रास्ता सब का रास्ता क्या है? सुन्नत की तलाश, सुन्नत की तलाश। और ये मौका नहीं है, वरना आपके सामने इन अइमे अरबा के ऐसे कितने हवाले मौजूद हैं कि किसी मसले में उनके सामने हदीस नहीं थी तो उन्होंने फतवा दे दिया था, और हदीस उनके सामने आई तो अपने फतवे से रुजू कर लिया। ऐसे न जाने कितने हवाले हैं। मैं आखिरी बात ये कहना चाहता हूं कि इसी चीज को जगह जगह कुरान करीम में इस ताबीर से याद किया गया है। किस ताबीर से? इत्तबिऊ मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम, अल्लाह की तरफ से जो कुछ उतारा गया है उसे फॉलो करो, उसके पीछे चलो, उसकी इत्तिबा करो। वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया, उसके अलावा औलिया की पैरवी मत करो। अल्लाह तबारक व तआला का कलाम फॉलो करने के लिए उतरा, और उसका बयान, उसकी शरह, उसकी वजाहत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में ढली हुई है, उसको फॉलो करने का हुक्म दिया गया। मेरे भाइयों, याद रखो, उम्मत के अंदर जब तक ये जज्बा रहा, जब तक ये जज्बा रहा उम्मत में, दाखिले उम्मत इस्लामिया, इख्तलाफ नहीं रहा, इंतिशार नहीं रहा, फिरका बंदी नहीं रही, जब से ये मसला खड़ा हुआ कि नबी की सुन्नत के सामने किसी बड़े का हवाला दे दिया जाए, नबी की सुन्नत के सामने किसी शख्सियत का हवाला दे दिया जाए, अबू बकर का, उमर का, उस्मान का, अली का, या बाद में किसी का हवाला दे दिया जाए, हजरत अइमे अरबा रहमतुल्लाह अलैहिम का, अलैहिम अजमईन का हवाला भी 300 साल के बाद लोगों ने देना शुरू किया। और मैं आपसे अर्ज कर चुका हूं, पहले इमाम की पैदाइश और आखिरी इमाम की वफात 80 से लेकर के 241 के बीच में है। सन 80 हिजरी पहले इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश और आखिरी इमाम अहमद बिन हम्बल की वफात 241 में, इसी पूरे मरहले में, यानी 241 में आखिरी इमाम की वफात हो गई, 41 के बाद 300 साल में 60 साल बाकी थे, कोई मसला नहीं, कोई झगड़ा नहीं। जब 300 साल पूरे हो गए, 301, 2, 3, 4 का सिलसिला शुरू हुआ, चौथी सदी हिजरी आई, तो पता नहीं कैसे उम्मत में ये माहौल बनाया गया कि अब अइमे अरबा का मकाम बड़ा ऊंचा है, इनकी इमामत, इनकी बुजुर्गी, इनकी सालहियत, इनका इल्म बड़ा मोतबर है, इसलिए अब हमको सिर्फ ये देखना है कि इन इमामों ने क्या कहा है, इन इमामों ने क्या लिखा है, इनका फतवा क्या है, इनका मसला क्या है, उसी को फॉलो करना है। चाहे वो कुरान के खिलाफ भी चला जाए तो भी कोई बात नहीं, सुन्नत के खिलाफ भी चला जाए कोई मसला नहीं, सहाबे किराम के मौकिफ के खिलाफ चला जाए तब भी कोई बात नहीं। अच्छा, जब ये बात बयान की जाती है ना कि भाई आप इस मसले पर अमल करते हैं और इमाम फलां का हवाला देते हैं, लेकिन ये देखो अल्लाह के नबी की हदीस है, ये अल्लाह का कलाम है, अल्लाह के नबी का फरमान है, तो आप इस मसलक पर क्यों अमल करते हैं जबकि अल्लाह के नबी की हदीस के खिलाफ है? तो अब ये भी जवाब दिया जाने लगा कि ठीक है, वो हदीस होगी, लेकिन हमारा काम उन हदीस पर अमल करना नहीं है, हमें इमाम साहब ने सब कुछ समझ करके, सारे दलाइल को पढ़ करके, उसका इल्म हासिल करके और सारा खुलासा और निचोड़ हमें बता दिया है, हमें उस पर अमल करना है। अब हमें उसमें नहीं पढ़ना है कि वो हदीस क्या है, वो कौल क्या है, वो फेल क्या है, हमें उस पर पढ़ने की ज़रूरत नहीं। इस तरह का माहौल बनाया गया। मेरे भाइयों, याद रखो, हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है एक मुसलमान की हैसियत से, हमने अल्लाह की तौहीद के साथ नबी की रिसालत का कलमा पढ़ा है, हमें चाहिए कि हम इत्तिबा करें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अदना मसला हो, आला मसला हो, छोटा बड़ा कोई भी मसला हो, उम्मत के चार टुकड़े हो गए, हनफियत, मालिकियत, शाफियत, हम्बलियत, अफसोस के साथ कहना पड़ता है, इनसे पहले अल्लाह का कलाम था, इनसे पहले अल्लाह के नबी का फरमान, इनसे पहले अल्लाह तबारक व ताला, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नतों पर चलने वाले हमारे जियाले मौजूद थे, असलाफ मौजूद थे, इन सब को हमें अपनी आंखों के सामने रखना है। बातें बहुत सारी हैं और ये मौजू लंबा है, चंद बातें बतौर नसीहत आपके सामने की गई हैं। इस जज्बे के साथ इस दुआ, अच्छा बहुत अच्छी बात है, मुझे कुछ बातें कहनी भी थी हकीकत में, तो ये मौका मेरे लिए ज़्यादा मुनासिब है और मेरे लिए फ़ायदेमंद है। मैं अर्ज ये करना चाहता था, जो बात असल में छूट रही थी इस इख्तिसार की वजह से, वो ये थी कि हज़रत अइमे अरबा रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन की ये सच्ची तालीमात, सुथरी तालीमात और कोई गुमूज नहीं है, आप जिस किताब का मुराजा, मतलब
रुजू करना चाहते हो, कोई भी किताब उठा करके आप देखें, आपको इन अइम्मे अरबा रहमतुल्लाहि अलैहिम की ये तालीमात हर किताब में मिलेंगी। यही कि सारे इमामों ने अल्लाह के नबी की सुन्नत को पकड़ो, मेरी बात को दीवार पे मार दो, सही हदीस मेरा मसलक है, और मेरी बात अगर सुन्नत के खिलाफ हो तो हदीस ले लो, मेरी बात को छोड़ दो। ये सारे नबी अंबिया सारे अइम्मा इकराम की तालीम है। अब आप सोचें कि एक तरफ अइम्मे अरबा रहमतुल्लाह अलैहिम की अलैहिम अजमईन की ये तालीम, और दूसरी तरफ इन्हीं अइम्मा अबू हनीफा मालिक शाफी अहमद बिन हम्बल इन अइम्मा रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन से नस्बत रखने वाले दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों के मुसलमानों का रवैया, दोनों में कोई तालमेल दिखाई नहीं देता है, दोनों में कोई तालमेल दिखाई नहीं देता है। अइम्मा कहते हैं सुन्नत पकड़ो, मेरी बात छोड़ दो, और अइम्मा के मानने का और उन्हें फॉलो करने का हवाला देने वाले मुसलमान सुन्नत को छोड़कर अइम्मा की बातों को गले लगा लेते हैं। अगर वाकई अइम्मे अरबा रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन को मानने का, उन्हें अपना बड़ा तस्लीम करने का, उनकी तालीमात और उनकी हिदायत को फॉलो करने का दावा भी अगर हम करें, तो आप बताइए कि यह दावा सही मानों में जमीन पर सच्चा होगा? दावा सच्चा नहीं है। तकलीद, तकलीद यानी अइम्मा की बातों को मानना, यह नहीं देखना कि आयत कौन सी है जिसकी बुनियाद पर यह मसला है, हदीस कौन सी है जिसकी बुनियाद पर यह मसला है, सहाबी का कौन सा अमल है जिसकी बुनियाद पर यह मसला है, यह सब छोड़ करके बस इमाम ने कहा है, इमाम ने फरमाया है, उसे मान लेना चाहिए, इसी को तकलीद कहा जाता है। मैं अर्ज करना चाहता हूं इन अइम्मा की तकलीद करने का मतलब क्या होता है? इन इमामों ने जो कहा है सब मानो, इन इमामों की तालीमात, उनके फरमूदात, उनके फतावे सबको आपको क्या करना चाहिए? सबको मानना चाहिए। यानी उनकी बात चल रही है जो इमामों की तकलीद करते हैं, इमामों को अपना बड़ा पेशवा समझकर उनकी बातों पर अमल करना जरूरी समझते हैं। उन सब के लिए क्या जरूरी है कि जब वो कहते हैं कि हम फला इमाम के मुकल्लिद हैं, इमाम अबू हनीफा के, इमाम मालिक के, इमाम शाफी के, इमाम अहमद बिन हम्बल के, और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में इन अइम्मे अरबा रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन के मानने वालों और उनसे नस्बत रखने वालों की अलग अलग मुल्कों में अलग अलग तादाद है। किसी इलाके में किसी मसलक के लोग ज़्यादा हैं, दूसरे वाले बकिया कम हैं, किसी इलाके में दूसरे मसलक के मानने वाले ज़्यादा हैं, उसके अलावा मसलक के मानने वाले कम हैं। यानी दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में अइम्मा के फॉलो करने वाले मौजूद हैं, उनसे खास बात जो पूछनी चाहिए और सवाल किया जाना चाहिए कि आप अइम्मे अरबा रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन की अगर वाकई तकलीद करना ज़रूरी समझते हैं तो आप उनकी सारी बातों की तकलीद करें। उन सारी बातों में ये भी दाखिल है कि उन्होंने कहा कि जब तुम्हारे सामने हदीस आ जाए तो मेरी बात को छोड़ देना, ये भी इमामों ने कहा है कि नहीं कहा है? सारे इमामों ने कहा कि तुम्हारे सामने अल्लाह के नबी की हदीस आ जाए, अल्लाह के नबी की कोई सुन्नत आ जाए, सहाबे किराम का कोई कौल आ जाए तो मेरी बात को छोड़ देना, सुन्नत को नबी के सहाबा के कौल को ले लेना। ये भी उन इमामों की तालीमात का हिस्सा है। तो तकलीद करने वाले इस बात में अपने इमामों की तकलीद क्यों नहीं करते? अगर सचमुच मुकल्लिद हो जाए, यानी वाकई हमारे भाई सचमुच अइम्मे किराम रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन की तकलीद करें, यानी सब कुछ फॉलो करें, तो आप गौर करें कि सब कुछ फॉलो करेंगे तो क्या उनके बताए हुए हुक्म के मुताबिक, उनकी हिदायत के मुताबिक वो सुन्नत के रास्ते पर नहीं आ जाएंगे? सुन्नत के रास्ते पर आ जाएंगे तो क्योंकि सुन्नत ही की तालीम सारे इमामों ने दी है, किसी इमाम ने नहीं कहा कि हमारी बातों को सुन्नत के खिलाफ होने के बावजूद भी ले लेना, उसे गले लगा लेना, उसे नहीं छोड़ना, किसी इमाम ने नहीं कहा, बल्कि इमामों ने ताकीद की तकलीद नहीं करना, मेरी तकलीद नहीं करना, फलां की नहीं, फलां की नहीं, फलां की नहीं, फलां की नहीं। जहां से इन इमामों ने अकीदा लिया, इबादत लिया, मसला लिया, हलाल हराम लिया, तुम भी उसी जगह से लेना, सारे इमामों ने इस बात की तालीम दी है। तो भला ये अइम्मे किराम, ये अइम्मे किराम जिनको फॉलो किया जा रहा है, और ये याद रखें ये इन इमामों का कि अमानतदारी है, उनका तकवा है, उनकी लिल्लाहियत है, और उम्मत के तई उनकी उनका एहसास जिम्मेदारी है, और उनका अपना मकाम उम्मत के बीच में क्या है उसे पूरे तौर पर
किताब व सुन्नत के हवालों की रोशनी में उम्मत के बीच में रखने का जो जिम्मेदारी बनती थी उस जिम्मेदारी की अदायगी है कि उन्होंने पूरी अमानतदारी के साथ जो कुछ इल्म था पहुंचा भी दिया, और उन्हें इस बात का भी अंदेशा था कि हमारी बहुत सारी बातें हदीसों के खिलाफ निकल सकती हैं, क्योंकि हदीसें हम तक सारी की सारी नहीं पहुंची हैं, सारी हदीसें हम तक नहीं पहुंची हैं। कोई मसला हमने इज्तिहाद से बतला दिया, कोई मसला हमने अपनी अकल से बतला दिया, कोई मसला हमने मौके की मुनासबत से, कोई दलील नहीं है तो हमने कह दिया इस वक्त ऐसे कर लो, और जब हदीस आ जाएगी तो इस मसले को छोड़कर हदीस पर अमल कर लेना। क्या इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के दो अजीम शागिर्द साहिबैन इमाम अबू काजी अबू यूसुफ याकूब रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मोहम्मद बिन हसन शैबानी रहमतुल्लाह अलैह, इन दोनों चोटी के इमामों ने दो तिहाई मसाइल में अपने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से इख्तलाफ नहीं किया। ये सच्चे मुकल्लिद थे अपने इमाम के, जिन्होंने दो तिहाई मसाइल में अपने इमाम से इख्तलाफ किया, क्योंकि उनके कहने के मुताबिक वो मसाइल हदीस रसूल के खिलाफ थे। इसलिए इन इमामों ने क्या किया, दो तिहाई मसाइल को सुन्नत के खिलाफ होने की वजह से छोड़ दिया, और इससे कोई फर्क नहीं पड़ा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की शान पर, उनके मकाम पर, बल्कि उनका मकाम बढ़ गया और उनके शागिर्दों का मकाम भी बढ़ गया, क्योंकि उन्होंने अपने इमामों की बातों पर अमल किया, सुन्नत को गले लगाया, जो मसाइल सुन्नत के खिलाफ थे उसे तर्क कर दिया, दीवार पर मार दिया। इसलिए हमारी जिम्मेदारी यह है कि हम भी सुन्नत को लाजिम पकड़ें, सुन्नत को तलाश करें। हम इन इमामों के साथ हमारा रवैया क्या होना चाहिए, जो रवैया सारी दुनिया के उलमा के साथ उम्मत का होना चाहिए वही रवैया इन अइम्मे किराम के साथ भी होना चाहिए। वो रवैया क्या है, सारे अइम्मा, सारे उलमा, सारे फुजला, सहाबे किराम, उलमाए सहाबा, उलमाए ताबईन, उलमाए तबे ताबईन, बाद के लोग, जितने भी उलमा, अइम्मा, बड़े बड़े फुजला दुनिया के अंदर आए हैं, इन सब के इल्म से फ़ायदा उठाना, इनकी किताबों को पढ़ना, इनके फतावों को देखना, इनके मसाइल को देखना, और इनसे इल्म हासिल करके, इस्तिफादा करके दीन को समझना, ये सारे उलमा के सिलसिले में उम्मत के लोगों की जिम्मेदारी है। किसी भी शख्स के लिए यह दर्जा तस्लीम कर लेना कि उसने कह दिया है तो मान लेना चाहिए, उसका कौल है तो मान लेना चाहिए, नहीं, अगर हमने ऐसा किया तो यह सुन्नत की इत्तिबा नहीं है। इत्तिबा दलील के पीछे चलने का नाम है, और तकलीद बिला दलील पीछे चलने का नाम है। इसलिए हाफिज इब्नुल कय्यिम रहमतुल्लाहि अलैह ने अपनी किताब के अंदर उनसे पहले इमाम इब्ने हजम ने, उनसे भी पहले इमाम इब्ने अब्दुल बर रहमतुल्लाह अलैह ने, और उनसे भी पहले इमाम मालिक ने, जो उनके उस्ताद हैं, इन सारे अइम्मा ने क्या कहा है, उम्मत के लोगों सुन लो, इल्म तो इत्तिबा का नाम है। इल्म किसका नाम है, इत्तिबा का, और इत्तिबा किसकी की जाएगी, अल्लाह के नबी की। अल्लाह के नबी की इत्तिबा किस चीज़ में, आपने जो कुछ कहा, आपने जो कुछ किया, आपके अक्वाल अफाल तकरीरात में आपकी इत्तिबा की जाएगी, इसी का नाम इल्म है। इल्म है तो सुन्नत की इत्तिबा का मतलब इल्म की इत्तिबा, तकलीद का मतलब क्या है, बिला दलील बिला इल्म किसी की बात को फॉलो कर लेना और उसके पीछे पीछे चलना। इन सारे इमामों ने मुश्तरका तौर पर यह बात कही है कि ना तकलीद इल्म है और ना तकलीद करने वाले इल्म वाले हैं। तकलीद इल्म नहीं है मेरे भाई, और तकलीद करने वाले इल्म वाले नहीं है। इल्म सुन्नत का नाम है, इल्म सुन्नत का नाम, इल्म कुरान की आयात का, इल्म नबी के सुन्नत का, इल्म नबी के सहाबे किराम के अकवाल का। अल इल्मु काल अल्लाहु काल रसूलुहु काल सहाबतु, इल्म नाम है किस चीज़ का, अल्लाह ने फरमाया इसका नाम है, कुरान की आयतों का। इल्म नाम है, नबी ने फरमाया इसका नाम है। इल्म नाम है, सहाबे किराम ने कहा ये इल्म है। अल्लाह का फरमान, नबी की सुन्नत, अल्लाह के नबी के सहाबा के जो कुछ कहा, यह इल्म है। दीन नबी मुहम्मद अखबारु नेमल फतियतु लिलमत लिनेमल मतियतु लिलफता आसारु ला तरगबन अनिल हदीस व अहलिही फर्रायु लैलुन वल हदीस नहारु। क्या कहा था, कहा था अल्लाह के नबी का दीन आपकी हदीसें हैं। अल्लाह के नबी का दीन क्या है, आपकी हदीसें, आपकी बताई हुई बातें हैं। नेमल मतियतु लिलफता,
इंसान के लिए सबसे बड़ा सहारा क्या है, ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीसें हैं। और मसला ये है साथियों, सुन लो, कभी हदीस से मुंह नहीं मोड़ना। नबी के फरमान का नाम हदीस, नबी के कौल का नाम, नबी के फेल का नाम, नबी की तकरीर का नाम, नबी के फतवे का नाम, नबी के फैसले का नाम हदीस। इसका नाम हदीस है। ला तरगबन्ना अनिल हदीस व अहलिही, इसलिए हदीस से कभी मुंह नहीं मोड़ना। हदीस पर अमल करने वाले, हदीस की तालीम देने वाले, हदीस की तलकीन करने वालों से कभी एराज नहीं करना। क्यों? फर्रायु लैलुन वल हदीसु नहारु, क्योंकि राय यानी अपनी अकल के मुताबिक चलना, दलील छोड़ देना, हदीस छोड़ देना, नबी का फरमान छोड़ देना, लोगों की बातों के पीछे चलना, इसकी राय, उसका कौल, उसका फतवा, उसका मसलक, उसका नज़रिया, इसको फॉलो करना, ये तो रात का अंधेरा है। हदीस तो दिन का उजाला है, ये रात की तारीकी है और हदीस क्या है? दिन का उजाला है। इसलिए याद रहे, याद रहे, ये हमारा तरीका होना चाहिए कि हम क्या करें, हम सुन्नत की तलाश करें। अइम्मे किराम ने जो तालीम दी है हम उनकी तकलीद करते हैं, तो हम पूरे तौर पर उनकी बातों को तलाश करें, क्या क्या कहा है, और सबको मान लें। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि तकलीद के रास्ते से हटकर लोग सुन्नत के रास्ते पर आ जाएंगे। इन इमामों ने सुन्नत का रास्ता दिखलाया है, इसलिए हमारी सबसे बड़ी गुजारिश है अदब के साथ, एहतराम के साथ, तमाम भाइयों से, बहनों से, जवानों से, अजीज़ों से और दूर नज़दीक के मेहमानों से सबसे गुजारिश है कि इत्तिबाए सुन्नत लाजिम। क्यों? इसीलिए लाजिम है कि सुन्नत ही तो असल मर्जा है, सुन्नत नहीं तो दीन नहीं। सुन्नत की कश्ती पर सवार होना नजात की कश्ती पर सवार होना है। सुन्नत की मिसाल हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जैसी है। जो नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती पर सवार हो गए थे वो नजात पा गए, जो सवार न हुए वो सब के सब तूफान नूह में हिला को बर्बाद हो गए। यही मिसाल सुन्नत की है, जो नबी की सुन्नत को गले लगा लिया वो नजात पा जाएगा, और जो नबी की सुन्नत पर सवार नहीं होगा उसे गले नहीं लगाएगा, हिलाकत जलालत उसका मुकद्दर बन जाएगी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें सुन्नत की इत्तिबा करने की तौफीक अता फरमाए, सुन्नत को सीखने, उसका इल्म हासिल करने, उसे पढ़ने पढ़ाने, उसकी तलाश करने, जस्तजू करने, अल्लाह तबारक व तआला हमें इस तरह से हर पहलू की जस्तजू की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बल आलमीन। अल्लाह ताला हमें और आपको शख्सियत परस्ती से, राय परस्ती से, अकल परस्ती से, हवस परस्ती से और दीगर जो सोर्सेज दुनिया के अंदर दीन के नाम से बना लिए गए हैं उन तमाम सोर्सों से दूर रहने की, बचने की तौफीक अता फरमाए। सुन्नत मर्जा है, सुन्नत अथॉरिटी है, सुन्नत सरचश्मा है अल्लाह तबारक व तआला के दीन का। अल्लाह ताला हमें उसी पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बल आलमीन। वसल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद वाला आलिही व सहबी अजमईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।